رحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سورة آل عمران کی آیت نمبر 30 آیت نمبر 31 اور 32 یہ آج میں نے تلاوت کی ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس سے پہلے کی آیات میں بندوں کو کفار و مشرکین کی محبت اور دوستی سے دور کیا دور رہنے کا حکم دیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے غضب سے اپنے بندوں کو ڈرایا کہ اللہ کے قہر و غضب سے اس کے بندے ڈرے اور اللہ کی فرما برداری کرے اللہ کے احکامات پر عمل پیرا ہوں۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ ایک اور راستہ ایک اور طریقہ بیان فرماتا ہے کہ اگر تمہیں کامیابی چاہیے اگر تمہیں اللہ کی محبت چاہیے ہر کوئی دعوے دار کہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں ہم اللہ کے پیارے ہیں خاص طور پر یہودیوں کا یہ دعویٰ تھا کہ ہم اللہ کے محبوب اور پیارے بندے ہیں۔ قرآن میں سورہ بقرہ میں ابتدائی آیات میں ہم نے اس کی تفسیر سنی ہے اور بیان کی گئی۔ ان کا کہنا یہ تھا یہودیوں کا کہنا کہ ہم تو اللہ کے محبوب بندے ہیں ہمارے نسلوں میں تو انبیاء اکرام پیدا ہوتے آئے تو ہمیں تو زیادہ عذاب نہیں ہونا ہوگا تو کتنا عذاب ہوگا بس اتنا کہ جتنا حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر گئے یا جتنا کہ وادی تیہ میں ہم نے زمانہ گزارا تو کوہ طور پر 40 دن تو بہت بہت تو 40 دن عذاب ہوگا پھر ختم یا پھر یہ کہ وادی تیہ میں 40 سال گزاریں تو بہت بہت 40 سال عذاب ہو اس سے زیادہ تو ہو ہی نہیں سکتا۔ تو ان کا دعویٰ تھا 40 دن عذاب تو خیر ہے بس کر لیں گے کوئی مسئلہ نہیں ہے اور ہم تو اللہ کے بندے ہیں ہم تو اللہ کے محبوب ہیں ہم اللہ کے پسندیدہ لوگ ہیں تو اللہ ہمیں تو عذاب دے گا ہی نہیں۔ اللہ نے وہاں ان کا یہ دعویٰ پیش کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا رد فرمایا اور اللہ نے ارشاد فرمایا کہ کیا تمہارے پاس کوئی دلیل ہے اللہ تعالیٰ سے کوئی وعدہ کیا ہوا ہے تم نے اگر ہے تو لاؤ بتاؤ کہ اللہ نے تم سے کوئی وعدہ کیا ہو کہ میں تم کو عذاب نہیں دوں گا ہے ایسا کچھ بس یہ تو اپنی منہ یعنی کہ من گھڑت باتیں ہیں اپنی یعنی دل کی باتیں اپنی زبان سے بس ایسے ہی بول دیا تم نے تمہارے پاس اس پر کوئی دلیل نہیں کہ اللہ نے فرمایا ہو کہ میں تمہیں عذاب نہیں دوں گا ہے نا تو لن تمسن النار الا ایاما معدودہ انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں تو عذاب جو ہے آگ جو ہے وہ ہرگز چھوئے گی بھی نہیں مگر چھوئے گی تو الا ایاما معدودہ بس تھوڑے دن چند دن بس اتنا اور زیادہ نہیں۔ تو اللہ نے فرمایا قل ہاتھ برہانکم ان کنتم صادقین لاؤ دلیل لے آؤ اے محبوب آپ فرما دیں یہودیوں سے کہ لاؤ دلیل پیش کرو اگر تم اپنی بات میں سچے ہو حالانکہ ان کے پاس کوئی دلیل نہیں نہ ان کی کتاب میں یہ لکھا گیا نہ اللہ نے کبھی ان سے یہ فرمایا کہ تم تو میرے محبوب بندے ہو میں تمہیں عذاب نہیں دوں گا اگر ہوا بھی تو تھوڑے دن کے لیے پھر تو میں تمہیں جنت ہی میں داخل کر دوں گا تو یہ تو تمہاری من گھڑت باتیں ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی طرح نصارہ جو ہیں وہ نصرانی عیسائی یہ بھی کہتے کہ ہم تو اللہ کے محبوب بندوں یعنی بندے کے امتی ہیں ماننے والے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ہماری جگہ سلی پر چڑھ کر ہمارے گناہوں کو معاف کروا دیا وہ سلی پر چڑھ گئے اور سلی پر چڑھ کر ہمارے سارے گناہ آج بھی ان کا یہ عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ کو جو کراس پر چڑھایا گیا سلی پر چڑھایا گیا اور انہیں یعنی کہ کھیل ٹھوک دیے گئے تھے اور قتل کر دیا گیا اور لوگوں کو آپ کے دین سے دور ہو جائیں اس لیے آپ کو جو ہے اس طرح سلی پر لٹکا دیا گیا تاکہ لوگ عبرت حاصل کریں اور ڈریں۔ تو یہودیوں نے یہ کام کیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام حالانکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے اللہ تعالیٰ قرآن میں یہ ان کے عقیدے کے اعتبار سے میں بیان کر رہا ہوں ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر اٹھا لیا اور یہودیوں کو ہے نا مشابہت میں ڈال دیا مشتبہ کر دیا کہ وہ جس آدمی کو انہوں نے بھیجا تھا کہ جاؤ دیکھو تو عیسیٰ ہے کہ نہیں گھر میں
तो वो जब गया घर में तो उसकी शक्ल और सूरत ईसा अलैहिस्सलाम की हो गई, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान में उठा लिया गया। तो इन्होंने जिसे सूली दिया वो तो उन्हीं का आदमी था, है ना, उस आदमी पर तो उन्होंने तवज्जो नहीं दी कि हमने जो भेजा था वो कहाँ गया। तो इन्होंने जिसे सूली दिया वो तो उनका आदमी था, और रहा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तो अल्लाह ने उन्हें चौथे आसमान पर उठा लिया, आज भी मौजूद हैं और क़ुर्ब क़यामत वो ज़मीन पर आएंगे और आने के बाद अपनी 40 साल ज़िंदगी गुजारेंगे, शादी भी होगी, बीवी होगी, बच्चे होंगे, है ना, और जब वफ़ात होगी तो रौज़े रसूल में अल्लाह के रसूल के पहलू में आपको दफन किया जाएगा। आज भी उनकी जगह मौजूद है, है ना, रौज़े रसूल के पड़ोस में आपकी जगह महफूज है, मौजूद है, वहीं पर आपको दफन भी किया जाएगा। तो हज़रत इमाम महदी के ज़माने में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो है, जब दज्जाल आएगा और दज्जाल से लोग मुसलमान जो अपना ईमान बचाकर भागेंगे, दमिश्क की जामे मस्जिद में जमा होंगे, फजर का वक्त होगा और सारे लोग जो हैं उस जामे यानी सारे मोमिन वहाँ जमा होंगे हज़रत इमाम महदी की क़यादत में, यानी दुनिया से ईमान उठ चुका होगा, चंद मुसलमान बाकी रहे होंगे, चंद मोमिन बाकी रह जाएंगे, सारे जामे दमिश्क में, दमिश्क की जामे मस्जिद में जमा होंगे, फजर का वक्त होगा और दमिश्क की जामे मस्जिद के मीनारे पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल होगा। आप आसमान से उतर कर आएँगे और जब उतरेंगे मस्जिद में आएँगे, हज़रत इमाम महदी जो हैं वो तआरुफ़ करवाएँगे, भाई ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हैं, अगली उम्मतों के नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हैं। तो हज़रत इमाम महदी कहेंगे, हज़रत आगे बढ़ें, नमाज़ पढ़ाएँ, है ना, इमामत करें। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कहेंगे, नहीं, आप इमामत कीजिए, इसलिए कि आप आले रसूल हैं, अल्लाह के रसूल की औलाद में से सादात सैयद हैं, आप इमामत करें। तो हज़रत इमाम महदी इमामत करेंगे और पीछे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और सारे मोमिनीन नमाज़ पढ़ेंगे। तो कहने की बात यानी ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने यानी ईसाइयों के इस कौल को भी रद्द कर दिया कि वो ये कहते कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो है सूली पर चढ़े और उन्होंने हमारे सारे गुनाह माफ़ करवा दिया, हम जो करें हमारे लिए आज़ादी है, बिल्कुल हम आज़ाद हैं, हम जो भी करें हज़रत ईसा पहले ही हमारे बदले में सज़ा भुगत चुके, तो हम पर कोई सज़ा नहीं होगी, इनका ये दावा भी झूठा है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, अगर तुम्हें अल्लाह का महबूब बनना है तो ये तो तुम्हारा दावा कि हम अल्लाह के महबूब, हम अल्लाह के महबूब, अल्लाह ने कभी कहा कि तुम मेरे महबूब? अल्लाह ने कभी ये दावा किया कि तुम मेरे महबूब? अगर तुम अल्लाह से ये सुनना चाहते हो कि ये मेरा महबूब है, अगर अल्लाह से सुनना चाहते हो तो उसका तरीका क्या, कहते हैं एक आगे यानी पिछली आयात में तो अल्लाह ने डराया था, मेरे कहरो गज़ब से डरो, है ना, अल्लाह ने कुफ्र मुशरिकीन से दूर किया। अब अल्लाह तबारक व तआला है ना मोहब्बत के ज़रिए से उम्मत मुस्लिमा को ये समझा रहा है कि ए लोगो, एक तरीका बड़ा आसान सा है, बड़ा आसान तरीका है अगर मेरा महबूब बनना हो, और तुम ये कह रहे हो ए यहूदियों, ए नसरानियों, तुम्हारा ये दावा कि हम अल्लाह के महबूब, लेकिन अल्लाह का दावा नहीं है कि तुम मेरे महबूब हो। अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह भी ये दावा करे, अल्लाह भी ये फरमा दे कि ये मेरा महबूब है, ये मेरे महबूब बनते हैं, तो उसका एक आसान रास्ता ये, कुल ए महबूब आप फरमा दें, यहूदियों से भी फरमा दें, ईसाइयों से भी फरमा दें, दुनिया के सारे इंसानों से आप फरमा दें, कुल ए महबूब आप फरमा दें, इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो, अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह तुमसे मोहब्बत करे, यानी तुम्हारा दावा यह है कि तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो, तो फिर फत्तबिउनी, ऐ महबूब आप फरमा दें तो मेरी पैरवी करो, मेरी इत्तबा करो, है ना। अब ये मेरी इत्तबा करोगे तो होगा क्या, युहिब्बुकुमुल्लाह, अल्लाह तुमसे मोहब्बत फरमाएगा, फिर नतीजा ये, रिज़ल्ट ये आएगा कि अल्लाह तुमसे मोहब्बत फरमाएगा, तुम्हें ये आवाज़ आएगी कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, अल्लाह ताला ये फरमाएगा कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं। ये लोहो कलम चीज़ है क्या, है ना, ये जहाँ चीज़ है क्या, लोहो कलम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या, लोहो कलम तेरे हैं, यानी कि फिर अगर तुमने अल्लाह के रसूल की इत्तेबा कर ली, उनकी पैरवी कर ली, इताअत कर ली, तो फिर तुम्हारा वो मकाम होगा कि अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा और फिर तुम्हारे कब्ज़े में, तुम्हारे यानी कि ज़ुबान पर, तुम्हारे हाथ पर अल्लाह की कुदरत होगी, फिर तुम देखोगे अल्लाह की कुदरत से, तुम बोलोगे तो अल्लाह की कुदरत से, तुम यानी अगर किसी बात पर कसम खा लोगे अल्लाह पूरी फरमाएगा, अगर तुम किसी बात पर कसम खा लोगे नहीं ए अल्लाह, है ना, मैं अल्लाह की कसम खा कर कहता हूँ ऐसा ही होगा, अल्लाह उसे पूरा फरमा देगा,
वह अधूरा नहीं रहेगा। अगर तुमने किसी के लिए दुआ कर दी, अल्लाह फौरन कबूल फरमाएगा। ऐसे बहुत से लोग गुजरे हैं कि जिनकी दुआएं बड़ी मुस्तजाब होती थी, बड़ी मकबूल होती थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अम्बिया इकराम, उनकी बात तो अलग है, लेकिन उनकी उम्मतों में ऐसे बहुत से अफराद हैं कि जिन्होंने जैसे दुआ की अल्लाह ने कबूल फरमा लिया, है ना। हज़रत साद इब्न अबी वक्कास बड़े मुस्तजाब दावत थे, जब भी कभी कोई दुआ की है कभी रद्द नहीं हुई, कभी रद्द नहीं हुई, उन्होंने दुआ की अल्लाह ने कबूल फरमा ली, बड़े मुस्तजाब दावत थे। इसी तरह से हज़रत सईद इब्न ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अशरे मुबशरा में से ये भी हैं, साद इब्न अबी वक्कास भी अशरे मुबशरा में से, हज़रत सईद इब्न ज़ैद ये भी अशरे मुबशरा में से, वो 10 लोग के जिन्हें जन्नत की बशारत मिली, वो 10ों जिनको जन्नत का मुज़दा मिला, उस मुबारक जमात पे लाखों सलाम। तो ये 10 अफराद में हज़रत साद इब्न अबी वक्कास भी, हज़रत सईद इब्न ज़ैद भी। हज़रत सईद इब्न ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जहाँ रहते थे, जिस मकान में, पड़ोस में एक औरत रहती थी, मुस्लिम शरीफ में रिवायत मौजूद है। आजकल ये हदीस जो है ना, वो अगर लोग समझें तो बहुत अहम है, है ना। आजकल हम लोगों के चीज़ों पर बड़ा कब्ज़ा कर लेते हैं, हमारी नहीं होती लेकिन फिर भी हम दावा ठोक देते हैं हमारी हमारी है, हाँ। तो ये जो हज़रत सईद इब्न ज़ैद के पड़ोस में एक औरत रहती थी, उसने दावा किया कि सईद इब्न ज़ैद ने जो ना एक बालिश्त एक बिल्लत हम जिसे कहते हैं, एक बालिश्त मेरी ज़मीन जो है ना वो छीन लिए, मुझसे गसब कर लिए, यानी उनकी दीवार यहाँ से होनी चाहिए तो उन्होंने यहाँ से बनाई है, एक बालिश्त ज़मीन मेरी गसब कर ली, छीन लिए मुझसे, तो मुझे इंसाफ चाहिए, मुझे जो मेरी ज़मीन चाहिए। तो हज़रत सईद इब्न ज़ैद को बुलाया गया कि भाई आप आएँ, आपके ख़िलाफ़ मुकदमा आया, आप हाज़िर हुए। तो अब्दुल मलिक इब्न मरवान इब्न हकम उस वक्त मदीने का हाकिम था, मरवान इब्न हकम, तो जो है मरवान इब्न हकम वैसे तो बड़ा ज़ालिम आदमी था, है ना, और उसके अलावा एक ऐसा शख्स के जिसके ताल्लुक से बहुत सी वईदें भी आई है, है ना। अल्लाह के रसूल ने उसे तहनीक, वो तहनीक हम कहते हैं गुत्थी देना, हम गुत्थी देते हैं जब बच्चा पैदा होता है तो कुछ नेक सालेह लोग चबा कर मुँह में रख देते हैं। तो अल्लाह हकम के यहाँ बेटा पैदा हुआ मरवान, तो वो लेकर गया, या रसूलल्लाह तहनीक फरमा दें। सरकार ने फरमाया इसको मैं कैसे तहनीक करूँ, है ना, इसको कैसे गुत्थी दूँ, ये तो गिरगिट का बेटा गिरगिट है, गिरगिट का बेटा गिरगिट, हकम भी गिरगिट, इसका बेटा मरवान भी गिरगिट है, है ना, अलवज़ अब्दुल वज़ गिरगिट का बेटा गिरगिट है। तो सरकार ने जो है ना इसको तहनीक नहीं दी, और हकम के ताल्लुक से भी अल्लाह के रसूल ने बद्दुआ फरमाया। आयशा सिद्दीका की रिवायत है, हज़रत आयशा सिद्दीका फरमाती हैं कि जब सरकार ने, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हकम के लिए बद्दुआ फरमाई तो उसका बेटा मरवान उसकी पुश्त में था, पीठ में था, तो बद्दुआ का हिस्सा उसके बेटे को भी मिल गया। ये हकम जो है ना मदीने में रहता था, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजरे में ऐसे आँख लगा कर वो सुराख से, है ना, देख रहा था, अंदर झांक रहा था। सरकार को पता चल गया कि झांक रहा है, है ना, सुराख से आँख लगा कर झांक रहा है। सरकार ने एक सलाई ली, एक लकड़ी ली और घुसेड़ दी, उसकी आँख फोड़ दी। और उसके बाद सरकार ने उसे मदीने से, यानी उसका खारजा कर दिया, उसे शहर बदर कर दिया, है ना, कि भाई तेरा यानी कि खारजा, तू बाहर। तो उसे जो है यानी कि आपने शहर मदीना से बाहर कर दिया। तो सरकार की हयात तक तो बाहर ही रहा, फिर सरकार की वफ़ात के बाद फिर वापस मदीना आ गया था। तो मरवान भी मदीने में, और यजीद की मौत के बाद जो है ये हते यानी कि अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर की शहादत के बाद और यजीद की मौत के बाद फिर मरवान इब्न हकम जो है वो मदीने का हाकिम और गवर्नर बना था। तो उसके ज़माने में जो है सईद इब्न ज़ैद को उसके दरबार में पेश किया गया कि आपके ख़िलाफ़ मुकदमा आया, आप हाजिर हुए। क्या इस औरत ने जो है ना मुकदमा पेश किया कि आपने इसकी ज़मीन को गसब कर लिया, छीन लिया, एक बालिश ज़मीन। तो हज़रत सईद इब्न ज़ैद कहते हैं अल्लाह क्या कह दिया, है ना, अल्लाह की कसम मैं ऐसा कर ही नहीं सकता, और मैं कैसे ऐसा कर सकता हूँ जबकि मुझे पता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक सरकार ने इरशाद फरमाया कि अगर किसी ने किसी की ज़मीन गसब की तो जितनी ज़मीन गसब की होगी उतनी ज़मीन सातों ज़मीनें, है ना, वो तौक बनाकर, हार बनाकर उसके गले में डाल दी जाएगी, तौक बनाकर, हार बनाकर उसके गले में डाल दी जाएगी। तो फिर मैं कैसे किसी की, यानी ये हदीस मैंने सरकार से सुनी, तो ये हदीस सरकार से सुनकर मैं ये काम कर सकता हूँ,
कि मैं किसी की ज़मीन गसब कर लूँ, ऐसा हो ही नहीं सकता। मरवान इब्न हकम ने कहा आपने बिल्कुल सच फरमाया, आप ऐसा नहीं कर सकते, आपने बिल्कुल सच फरमाया। लेकिन हज़रत सईद इब्न ज़ैद कहता है लेकिन ठीक है, अगर वो कहती है कि मैंने ले ली, ले ज़मीन ले ले, लेकिन अगर वो अपनी बात में सच्ची हो ना, अगर वो अपनी बात में झूठी हो तो अल्लाह उसे तब तक मौत ना दे जब तक कि ये अंधी ना हो जाए, और ये अंधी होकर है ना अपनी ही ज़मीन में है ना ये ना मरे, अल्लाह तब तक उसे मौत ना दे। कहते हैं हज़रत सईद इब्न ज़ैद ने दुआ की। लोग बयान करते हैं कि हमने उस औरत को देखा कि वो बूढ़ी हुई, नाबीना हो गई, आँखों की रोशनी चली गई, वो अंधी ऐसे हाथ टटोलते टटोलते चला करती थी। उसके ज़मीन में, उसी के खेत में, ज़मीन में है ना कुआं था, उसी कुएं में गिरकर मरी है, उसी कुएं में गिरकर मर गई। और वो जब नाबीना अंधी हो गई थी और मदीने की गलियों में घूमती थी तो ये कहती थी कि सईद इब्न ज़ैद की है ना मुझे बद्दुआ लगी है, सईद इब्न ज़ैद की मुझे बद्दुआ लगी। वो खुद कहा करती थी, रोया करती थी कि काश के मैंने उनके साथ पंगा ना लिया होता, ए काश के मैंने है ना उनसे ये उनके ख़िलाफ़ जो है इस तरह की बात ना कही होती, उन्होंने मेरे ख़िलाफ़ दुआ की और आज मेरा ये हाल हो गया कि मैं अंधी भी हो गई है ना, और मेरे हालात बहुत ख़राब हो गए, बहुत हालत ख़राब हो गई थी उसके बाद। और फिर वो अपनी ज़मीन ही में जो कुआँ था उसका उसी में गिर कर वो मर गई। तो बहरहाल कहने की बात यह कि ऐसे बहुत से दुआ यानी कि करने वाले, गौसे आज़म की फूफी का वाकया बड़ा मशहूर है ना कि लोग कह साली हुई, बारिश नहीं हो रही थी तो लोग गौसे आज़म की फूफी के पास गए और जाकर कहा कि आप दुआ फरमाएं, दुआ करें कि अल्लाह बारिश बरसाएं। तो आप गई, अपने घर में झाड़ू लाई और अपने आंगन में झाड़ू लगाया और फिर दुआ की, अल्लाह मैंने अपने आंगन में झाड़ू लगाया तो थोड़ा छिड़काव कर दे, पानी का छिड़काव कर दे, फौरन बारिश शुरू हो गई है, लोग घर भी नहीं गए और बारिश। तो ऐसे ऐसे बहुत से आज तक, ऐसा नहीं है कि ख़त्म हो गए, आज तक ऐसे अल्लाह के महबूब बंदे मौजूद हैं जो बड़े मुस्तजाब होते हैं, वो दुआ करें अल्लाह फौरन कबूल फरमा लेता है। लेकिन ये कब होता है, ये कब होता है कि चूंकि उनकी ज़ुबान पर अल्लाह की कुदरत आ जाती है, और ये उस वक्त होता है जब वो अल्लाह और उसके रसूल के मुतीउ फरमाबरदार बन जाते हैं, ये तब होता है। तो अल्लाह फरमाता है कुल, ऐ महबूब फरमा दें, इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, तुम कहते हो कि हम अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो फत्तबिउनी, अगर तुम अपने दावे में सच्चे हो तो मेरी पैरवी करो। ऐ महबूब आप करें कि कहें कि मेरी पैरवी करो, मेरी इताअत करो, मेरी इत्तबा करो। यहाँ फत्तबिउनी है, उसके बाद वाली आयत में 32 नंबर की जो आयत है उसमें अतीउल्लाह व अतीउर रसूल है, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो। तो मैं यहाँ एक बात बता दूँ कि इत्तबा और इताअत, ये दोनों में फ़र्क क्या है। हम अल्लाह की इत्तबा नहीं कर सकते, उसकी सिर्फ इताअत की जा सकती है, लेकिन रसूलुल्लाह की इताअत भी होगी और इत्तबा भी होगी। दोनों में फ़र्क ये है, इताअत कहते हैं हुक्म मानने को, अल्लाह रसूल ने जो भी हुक्म दिया हम उसे मान लें और उस पर अमल करें, यह है इताअत। सिर्फ मानना नहीं, मानकर अमल करना, यह है इताअत। हमने माना और उस पर अमल किया तो गोया कि हमने अल्लाह रसूल की इताअत की, यह है इताअत। और इत्तबा किसी की नकल करना, किसी के अमल की नकल करना, यह है इत्तबा। यानी आपने किसी को कुछ करते देखा, आप भी वैसा करने लगे, यह है इत्तबा, यह है पैरवी। तो अल्लाह के अमल की तो हम पैरवी, अल्लाह का अमल क्या, अल्लाह के अमल क्या है, वो तो नमाज़ नहीं पढ़ता, रोज़ा ये रखता, ज़कात हज का उसका मसला नहीं, इसलिए कि ये तो सारी इबादतें उसी के लिए हैं। उसका अमल क्या, वो तख्लीक फरमाता है, वो ज़मीन व आसमान पैदा करता है, वो ज़मीन व आसमान में मखलूक़ात को पैदा फरमाता है, वो चाँद व सूरज को चलाता है, वो दिन रात निकालता है, तो ये सारे उसके काम हैं। तो उसकी इत्तबा तो हम नहीं कर सकते, वैसे काम तो हम नहीं कर सकते, हाँ, लेकिन हम रसूलुल्लाह की इत्तबा कर सकते हैं, हम रसूलुल्लाह की पैरवी कर सकते हैं कि जैसा रसूल ने किया हम वैसा करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे जैसे आमाल किए हों, अल्लाह के रसूल के आमाल को, उसवे हसना को हम इख्तियार करें और उन्हीं को हम अपना आइडल बनाकर उनकी ज़िंदगी की मिसाल अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें, है ना, उन्हें नमूने अमल बनाकर अपनी ज़िंदगी को भी वैसा बना लें, तो फिर यह इत्तबाए रसूल। और जब हम इत्तबाए रसूल कर लें तो फिर हमें जवाब आएगा कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या, लोहो कलम तेरे। कहते हैं यही अल्लाह कुरान में फरमाता है कि जब तुम इत्तबा कर लोगे, युहबिबकुमुल्लाह, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करने लग जाएगा।
अल्लाह तुमसे मोहब्बत फरमाएगा। तो फिर दावे सब के हैं कि हम अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, लेकिन अगर अल्लाह के रसूल की इत्तेबा करोगे तो वहाँ से जवाब आएगा, मैं भी तुझसे मोहब्बत करता हूँ, तू मेरा महबूब बंदा है, ये जवाब आएगा। और फिर अल्लाह वो पावर, वो कुदरत अता फरमाएगा। हालांकि ये पावर की ज़रूरत नहीं है, हमें सिर्फ रज़ा इलाही की ज़रूरत है। अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए, रब राज़ी सब राज़ी, अल्लाह राज़ी हो जाए बस इतना काफ़ी है। लेकिन अल्लाह जब राज़ी होता है ना, तो फिर अपने बंदे, अपने महबूब बंदे को कुछ पावर भी अता करता है, ताकि दुनिया देखे कि ये मेरा महबूब है, है ना, मेरे महबूब को मैंने ये कुव्वत, ये ताकत अता की है। तो ये जो है अल्लाह तबारक, अच्छा ये तो पहला इनाम है कि अल्लाह तुमसे मोहब्बत करने लग जाएगा, अल्लाह तुमसे मोहब्बत फरमाएगा, ये पहला इनाम। दूसरा इनाम, वयग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम, अल्लाह तुम्हारे सारे गुनाह बख्श देगा, अल्लाह तुम्हारे सारे गुनाह बख्श देगा। अब यहाँ सवाल पैदा होता है, भाई बंदा नेक हो, अगर नेक बंदा है, गुनाह करता ही नहीं, तो फिर कैसे गुनाह बख्शेंगे, कौन से गुनाह बख्शे जाएंगे? तो यहाँ ये कि जो छोटी मोटी गलतियाँ हो जाए, छोटी मोटी इधर उधर की गलतियाँ, अब ये यानी कि कुछ ऐसी बातें होती है ना, एक अरब का मकूला, अरबी में एक मकूला है कि हसनातुल अबरार सय्यातुल मुकर्रबीन, हसनातुल अबरार, नेकों के नेक काम, नेकों की नेकियाँ मुकर्रब लोगों के लिए बुराइयाँ होती है, नेकों की नेकियाँ मुकर्रब बंदों के लिए जो अल्लाह के बड़े करीबी हैं उनके लिए बुराई होती है। ये उसने किया तो ठीक है, उसको तो सवाब मिलेगा, लेकिन तू तो मेरा करीबी था, तूने ऐसा क्यों किया? हाँ, बात ये आ जाती है, ये मुकर्रब है ना, जितने आप अल्लाह के करीब हो जाएंगे तो फिर उतना आप अल्लाह से ज़्यादा डरने लगेंगे, अल्लाह की उतनी ज़्यादा आपको परवाह होगी। जितना आप अल्लाह से दूर हैं ना, आपको अल्लाह की उतनी परवाह नहीं है, जितना दूर हैं परवाह नहीं, जितना करीब होते जाएंगे अल्लाह की परवाह बढ़ती जाएगी। आप हमेशा रब के बारे में सोचते रहेंगे, अल्लाह के बारे में सोचेंगे, यार ये काम अल्लाह कहीं नाराज़ तो नहीं हो जाएगा, यार अल्लाह को कहीं नापसंद तो नहीं होगा, अल्लाह को ये पसंद होगा कि नहीं होगा, आप हर बात में फिर ये सोच, आपकी ये सोच बन जाएगी। ये कब? जब अल्लाह का क़ुर्ब हासिल होगा। आज हमें ये सोच हमारे पास नहीं, क्यों? इसलिए कि हम अल्लाह के करीब ही नहीं, लेकिन जब ये सोच यानी हम अल्लाह के यानी करीब होते जाएंगे, हमारी ये सोच भी बनती चली जाएगी। अब बंदा जो है ना, फिर वो कुरान की तिलावत भी करेगा ना, तो फिर सोचेगा कि मैं ऐसे तिलावत करता हूँ, अल्लाह को पसंद आएगा कि नहीं आएगा, चलो ऐसा नहीं ऐसे करता हूँ, फिर वो ये सोच है ना। तो अब यानी ये होगा, मिसाल के तौर पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है ना, जब हज़रत जिब्रील अमीन इब्तिदान वही लेकर आते थे, है ना, वही लेकर आते, तो अल्लाह के रसूल का हाल ये था कि आप भी हज़रत जिब्रील पढ़ते पढ़ते तो अल्लाह के रसूल भी साथ साथ में यानी कि आप भी स्पीड में पढ़ते। क्यों पढ़ते? एक शौक़ था कि जिब्रील जितना बताएं फ़ौरन याद कर लूँ, कि ऐसा ना हो कि कुछ छूट जाए, कुछ रह जाए, कुछ भूल जाऊँ, है ना, ये शौक़ था। तो आप भी साथ साथ में पढ़ते, अल्लाह ने, अब देखें ये अच्छी बात थी ना, ये अच्छी बात थी, लेकिन अल्लाह ने फरमाया ए महबूब आप है ना, ला तुहर्रिक लिसानक, आप अपनी ज़बान को हरकत ना दें, यानी जब जिब्राइल पढ़ रहे हो, कुरान सुना रहे हो, वही आपको बता रहे हो, आप अपनी ज़बान को हरकत ना दें, आप खामोशी से सुने, टेंशन ना लें कि याद करना नहीं, उसको जमा करना, उसे बयान करना, उसे याद रखवाना, उसको समझाना, सारे काम हमारे हैं, सारी जिम्मेदारी गारंटी हमारी है, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है। तो अल्लाह ने अपने महबूब को रोक दिया, हाँ ए महबूब आप अपनी ज़बान को रखते हैं, आप सिर्फ सुन लीजिए, बाकी सारे काम हमारे ज़िम्मे करम पर है ना। तो अब ये तो अच्छा काम था ना, आप देखें स्कूल में टीचर्स होती हैं, वो क्या करती है, मैं जैसा बोलूं आप भी, ए बच्चों तुम भी बोलो, मदरसे में है ना उस्ताद जो वो बच्चों को, मैं जैसा मैं बोलूं वैसे बोलो, तो फिर वो अब पढ़ा रहा है तो बच्चे भी वैसे पढ़ रहे हैं, क्यों? ताकि बच्चों को याद हो जाए, ये याद करवाने की यानी का एक तरीका है। तो हमारे लिए तो अच्छी बात है, जो नहीं पढ़ता उस्ताद या टीचर जो है वो गर्म, वो गुस्सा करेगा, मारेगा कि क्यों नहीं पढ़ता, क्यों खामोश है, एक लगाएगा, क्यों मुंह बंद है, बोल, क्यों बुलवा रहा है, क्यों बुलवा रहा है, इस ताकि तू बोलेगा तो तुझे याद हो जाएगा। तो बात अच्छी थी, लेकिन अल्लाह ताला ने अपने महबूब को रोक दिया, महबूब आपके लिए नहीं, आप तो मेरे मुकर्रब, आप तो मेरे बड़े करीबी हैं, ये काम आपके लिए नहीं है, बाकी सारा काम मेरे जिम्मे करम पर, आप तो सिर्फ सुन लीजिए,
आप तो सिर्फ सुन लिया। अब सरकार ने फिर जो है वो हरकत, ज़बान को हरकत देना साथ में पढ़ना बंद कर दिया। अब क्या होता, जिब्रील अमीन आते, अल्लाह के रसूल सर झुका कर आँखें बंद करके सुनते, है ना, और सुनते, और जब ये वही नाजिल होती है ना, वही का बड़ा बोझ, बड़ी सख्त और भारी वही, तो फिर हाल ये होता कि आप पसीना पसीना, सख्त ठंडी के मौसम में जब सारे लोग कांप रहे हों ठंडी से, उस वक्त आप पसीना पसीना हो जाते, पसीना पसीना हो जाते और लाल लाल हो जाते, आपका चेहरा सुर्ख हो जाता, चूँकि गोरे गोरे थे तो फिर लाल लाल टमाटर जैसे, है ना, और अनार, यानी किसी ने अनार निचोड़ दिया हो ऐसा सुर्ख हो जाते बिल्कुल, और यानी कि आप बिल्कुल कांप रहे होते, ऐसे बैठे होते, फिर वो कैफियत दूर होती और साहबा भी समझ जाते हैं, हाँ हाँ वही आ रही है, वही आ रही है, खामोश, वही आ रही है, हाँ, वो कैफियत ऐसी बन जाती थी सरकार की, तो पता चल जाता कि वही आ रही है, है ना, और फिर जब वो कैफियत दूर होती, हाँ, सरकार ऐसे नॉर्मल पोजीशन में आते, समझ में आ जाता, हाँ वही ख़त्म हुई, वही ख़त्म हो गई, फिर सरकार फरमाते मुस्कुराते या कभी रोते और फरमाते ए मेरे साहबा सुनो, अल्लाह ने ये पैगाम भेजा, अल्लाह ने कुरान में यह आयत नाज़िल फरमाई है। तो कहने की बात ये कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम इत्तेबा करें, हम अल्लाह के रसूल की पैरवी करें, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला हमें अपना महबूब बना लेगा। सहाबा इकराम ने रसूलुल्लाह की पैरवी की, और ये यानी अल्लाह ताला ने हमें ये पैरवी कब कर सकते हैं, जब हमें रसूलुल्लाह से मोहब्बत हो, हम रसूल से मोहब्बत करेंगे, इश्क करेंगे, तो फिर हमारे लिए रसूलुल्लाह की पैरवी आसान होगी, और जब पैरवी आसान हो जाएगी, हम पैरवी करने लग जाएंगे, इत्तेबा करने लग जाएंगे, तो फिर अल्लाह सारे रास्ते आसान फरमाएगा, अल्लाह हमसे मोहब्बत फरमाएगा। ये मोहब्बत का रास्ता बड़ा आसान, हम जब तक रसूलुल्लाह से हम मोहब्बत करेंगे नहीं, तब तक हम इत्तेबा नहीं कर सकते, हम पैरवी तभी। आजकल आप देखें ना, आज के मुआशरे में आप देख लें कि लोग किसी एक्टर या एक्ट्रेस से उन्हें दिली लगाव हो जाता है, मोहब्बत तो दूर की बात, सिर्फ दिली लगाव होता है, पसंद है, वो एक्टर पसंद है, वो एक्ट्रेस पसंद है, तो उसकी स्टाइल शुरू हो जाती है, कुछ लोग उसके जैसा चलना शुरू करते हैं कि चूँकि वो ऐसा चलता है या चलती है, मैं भी वैसा चलूँगा या चलूँगी, वो वैसा ड्रेस पहनता है या उसकी हेयर स्टाइल ऐसी है, इससे मैं भी ऐसा करूँगा, है ना, वो ऐसे बात करता है, तो वो उसकी नकल करके उसकी इत्तेबा कर रहे हैं, हालांकि दुनिया में यानी बस वो थोड़ा सा अच्छा लग सकता है, दुनिया में थोड़ा सा अच्छा लग सकता है, उसके सिवा कोई और फ़ायदा नहीं, है ना, लेकिन अगर रसूलुल्लाह की इत्तेबा करें तो फिर दुनिया का भी फ़ायदा, आखिरत का भी फ़ायदा, है ना, दुनिया में भी अल्लाह आपको बरकतें अता फरमाएगा, रहमतों से हिस्सा अता फरमाएगा, आखिरत में तो फिर फ़ायदे ही फ़ायदे हैं, आखिरत में तो इतनी नेमतें अता फरमाएगा, इतनी रहमतें अता फरमाएगा, बेशुमार, बेहद बेशुमार, जिसकी गिनती नहीं है, लेकिन दुनिया में भी उसके बड़े फ़ायदे हैं, बड़े फ़वाद हैं। अभी तो और यानी कुछ बातें हमारी बाकी हैं, इंशाअल्लाह इस पर हम आइंदा इतवार में कुछ बातें और बयान करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।